প্রণব মুখার্জির শারীরিক অবস্থার অবনতি, ফুসফুসের সংক্রমণ থেকে সেপটিক শক, চিকিৎসকরা পরিস্থিতি সামাল দেওয়ার চেষ্টায়। বেশ কয়েকদিন ধরে গভীর কোমায় প্রাক্তন রাষ্ট্রপতি। ঠিক কেমন আছে এই মুহূর্তে প্রাক্তন রাষ্ট্রপতির শারীরিক পরিস্থিতি জানবো। জ্যোতির্ময় রয়েছেন টেলিফোনে। জ্যোতির্ময়, দেখো গত কয়েকদিন প্রাক্তন রাষ্ট্রপতির কোন হেলথ বুলেটিন হাসপাতাল থেকে জারি করা হয়নি। আজকে সকালে একটি হেলথ বুলেটিনে জানানো হয়েছে যে তার পরিস্থিতির আরো কিছুটা অবনতি হয়েছে। তার ফুসফুসে যে সংক্রমণ, সেই সংক্রমণ সেপটিকের পর্যায়ে পৌঁছেছে, অর্থাৎ পরিস্থিতি যথেষ্ট সংকটজনক। একটি বিশেষজ্ঞ ডাক্তারদের টিম, তারা প্রতি মুহূর্তে তাকে পর্যবেক্ষণ করছেন। যেটা সব থেকে বেশি চিন্তার কারণ যে তিনি বাথরুমে পড়ে গিয়ে মাথায় আঘাত পান, ব্রেনে হ্যামারেজ হয় এবং ব্লাড ক্লট তৈরি হয়, দ্রুত অপারেশনের সিদ্ধান্ত নিতে হয় ডাক্তারদের, এবং ঠিক সেই সময় নিয়মমাফিক পরীক্ষা করতে গিয়ে তার করোনা পজিটিভ পাওয়া যায়। প্রাথমিকভাবে ডাক্তাররা জানিয়েছিলেন যে তার করোনার কোনো উপসর্গ নেই, কিন্তু তার অপারেশনের পরে, অর্থাৎ ব্রেইন সার্জারির পরে তিনি গভীর কোমায় আচ্ছন্ন হয়ে যান এবং কোনোভাবেই তিনি রেসপন্স করেননি। আর ঠিক সেই সময় থেকে নতুন করে, এটা প্রায় গত 15 দিন ধরে ঘটছে, তার নতুন করে তার ফুসফুসের সংক্রমণ তৈরি হচ্ছিল। অর্থাৎ করোনার কারণে প্রাথমিকভাবে কোনো উপসর্গ না থাকলেও ফুসফুসের সংক্রমণ করোনার কারণে কিনা সেটাই এই মুহূর্তে চিকিৎসকদের যথেষ্ট চিন্তায় রেখেছে। এবং আজ সকালে যে খবর, সেই সংক্রমণের মাত্রা অত্যন্ত ছড়িয়েছে, ফলত যথেষ্ট চিন্তার বিষয়। তিনি এখনো পর্যন্ত ভেন্টিলেশন সাপোর্টেই তিনি রয়েছেন এবং বিশেষজ্ঞ চিকিৎসকদের টিম প্রতি মুহূর্তে পর্যবেক্ষণে তাকে রেখেছেন। অনেক ধন্যবাদ জ্যোতির্ময়। সুশান্ত সিং রাজপুতের অস্বাভাবিক মৃত্যুর ঘটনায় শাহনওয়াজ নামে এক ব্যক্তি দাবি করেন তিনি কুপা হাসপাতালে কাজ করেন, সুশান্তের মৃতদেহ দেখেছেন এবং মৃতদেহ দেখে তার মনে হয়েছে খুন করা হয়েছে সুশান্তকে। কিন্তু হাসপাতালে গিয়ে দেখা গেল ওই নামে কোনো ব্যক্তি কুপা হাসপাতালে কাজই করেন না। শাহনওয়াজ যে এলাকার বাসিন্দা সেখানকার অন্যান্যরা বলছেন শাহনওয়াজের মানসিক অবস্থা স্থিতিশীল নয়, বিখ্যাত হওয়ার জন্য এই ধরনের কথা বলেছেন তিনি। सुशांत सिंह राजपूत केस पे जी मीडिया एक बड़ा खुलासा करने जा रहा है। दरअसल कई न्यूज़ चैनलों पे जो एक शख्स है जो बॉडी उठाने का दावा करता है, सुशांत की बॉडी उठाने का दावा करता है और ये कहता है कि सुशांत का पैर जो है वो टूटा हुआ था और जो फेस पे जो है सुई चुभने के जो है वो निशान थे। दरअसल वो जो शख्स है वो कूपर हॉस्पिटल का है ही नहीं, क्योंकि इस वक्त हम कूपर हॉस्पिटल में मौजूद है और हमने कूपर हॉस्पिटल के कई स्टाफ से बात की है। एम्बुलेंस ड्राइवर, क्या नाम है आपका? आतिफ। आतिफ जी, ये जो शख्स है कहाँ का रहने वाला है? ये रहने वाला है अंधेरी जुगली का। जुगली का, जुगली बस्ती का रहने वाला है? जुगली बस्ती। यहाँ का है क्या, कूपर हॉस्पिटल का है? नहीं, क्या कूपर हॉस्पिटल का कोई स्टाफ नहीं है। क्या करता है ये? ये तो अभी पता नहीं क्या करता है, हम लोग तो यहाँ पे एम्बुलेंस ड्राइवर है इधर पे, अब वो क्या करता है हम लोग को तो मालूम नहीं। अभी मैयत में तो कई लोग आते हैं, किसी की भी मैयत में। कितने साल से काम कर रहे हैं आप? मैं तकरीबन 2 साल से कर रहा हूँ। अब ये क्यों ऐसा कर रहा है वो तो हम लोग को पता नहीं, किसके दिल में क्या है तो कोई बता नहीं सकता उसके बारे में, बस यही बात है। अब मैं आपको उस शख्स से मिलवाने जा रहा हूँ जो जुगली में ही रहता है, यानी कि जो शख्स ने इंटरव्यू दिया है उसी बस्ती का रहने वाला शख्स है हमारे साथ। क्या नाम है आपका? जी इमरान नाम है। इमरान, ये बताइए जो शख्स जो इंटरव्यू दे रहा है, कई चैनल पे इंटरव्यू दे रहा है, दावा कर रहा है कि मैं बॉडी मैंने उठाया था और ये पूरा मामला हत्या का है। नहीं नहीं, एक्चुअली ऐसा है, उसको कोई कोऑपरेट कर रहा है, लीकेज चल रहा है तो वो बोल रहा है। कौन कर रहा है? कोई भी हो सकता है, अब वो ही बता सकता है। मैं तो उसको रात में पकड़ा था तो मेरे को पता कि भाई मैंने फेमस होने के लिए किया हुई है, मैंने से एक वीडियो बनाया हो जिसमें मैंने उसको पकड़ा भी हो, और हम लोग इधर मोहल्ले में रहते हैं, एक्चुअली किसी के इसमें भी चले जाता है वो, पता नहीं उसको मैंने बहुत बार देखा, और हम लोग कोरोना पेशेंट यहाँ पे दफना रहे तो हम लोग यहाँ लेगुरी रहते ही है इधर पे, तो वो भी रहता है। जिस दिन सुशांत सिंह को लेके गया गया था वो बोल रहा है बांड्रा से इधर आया था, तो एक्चुअली वो बांड्रा से नहीं आया था, वो इधर ही था, और वो ऊपर में कोई काम हम नहीं करते हैं समझे, और न्यूज़ में जो बता रहा है उसको बढ़ावा दे रहा है तो ये अच्छी बात नहीं है। कौन बढ़ावा दे रहा है? न्यूज़ वाले दे रहे हैं, न्यूज़ में जब बोल रहा है। न्यूज़ वाले क्यों देंगे, वो तो जो बोल रहा है वही दिखाया जा रहा है। तो उसको ये तो मेंटल है ना, मेंटल है, जब इंटरव्यू का मेंटल है, मेंटल है, थोड़ा सा दिमाग से थोड़ा सा वो है, घर के हालात भी उसके थोड़े कम खराब है।